सीधी सी बात है कि आप अपना मालिक अगर उसे मान रहे हैं, उसके वादे को मान रहे हैं कि इज्जत और जिल्लत वो देने वाला है, उसके इस वादे को मान रहे हैं कि रिस्क और इज्जत सिवाय उसके कोई नहीं दे सकता। और मुझे अपने अल्लाह मियाँ पे बड़ा याद है, बहुत लाड आता है। इससे भी बड़ा एक वादा कर लिया है, सब वादे करके कहा कि वो अपने वादों से पीछे नहीं आए।